कि पहाड़ों से एक आवाज़ आई थी। ये कहानी दादी ने सुनाई थी। एक परी रहती थी बादलों में, एक लड़का बिना जाता था पागलों में, कहता था बादलों से कोई आने वाला है, ज़मीन पे उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है। उसे बिना देखे इजहार करता हूँ, कहता था मैं उसे खुद से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। कितना सा सपन कर परी रे ज़मीन पे आने की ठानी। माँ ने रोका, बाबा ने समझाया, पर किसी की एक न मानी। रात का वक्त, चारों तरफ अंधेरा था, रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा था। अब चांद से याद आया कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतर कर मेरी छत पर आएगी। तो कहानी ने नया मोड़ लिया। परी ने प्यार की खातिर ख्वाबों से रिश्ता तोड़ लिया। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही हो, ये कौन खड़ा है, कुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप के सादे क्यों मौन खड़ा है। फिर उसने कहा कि माँ बाबा घर बार सब छोड़ दिया मैंने, बहुत खौफ सजाए थे, काफी ऊंचा ओना था, सब तोड़ दिया मैंने। आज से मेरी किस्मत की ताले की चाबी तुम हो, बेचैन से मेरी धड़कन की बेताबी तुम हो। मेरा सुख दुख हंसना रोना सब तुम पर निर्भर करता है, चेहरे की खिलखिलाहट हो या पलके हो भिगोना सब तुम पे निर्भर करता है। उसके बाद दुनिया बदली, वक्त बदला, बदला ये संसार सारा। प्यार के कसमें वादे झूठे निकले, झूठा निकला प्यार सारा। अब मोहब्बत से नहीं उसे गालियों से पुकारता था, गालियों से बस नहीं चलता तो कभी कभी हाथों से भी मारता था। दर्द में कराती रोती बिलखती किसे पुकारती हो, अफसोस होता फैसले पर अपने जब भी शीशे में खुद को निहारती हो। इसकी कमियां निकालता है हर वक्त, कभी तो खुद को खोड़ दे। कितना ही गुस्सा भरा है तेरे अंदर, कभी तो खुद को छोड़ दे। मेरी ये नज्म सुनकर मोहब्बत से इंसाफ कर देना। गलतियां इंसान से होती हैं तो मुस्कुरा के मुझे माफ कर देना।